आईफोन 12 प्रो आया हुआ है हमारे पास, जो कि आया हुआ था ड्रॉप डाउन केस में। गिरने की वजह से इसका डिस्प्ले तो टूटा ही टूटा है। इसका जो डिस्प्ले का कनेक्टर है, एफपीसी कनेक्टर, और जो एयर स्पीकर का जो कनेक्टर है, वो दोनों डैमेज हो चुका है। तो इसको हमने रिपेयर किया। रिपेयर करने के बाद से हमने इसका कंप्लीट जो है डिस्प्ले वगैरह चेंज करके 100% ओरिजिनल डिस्प्ले सब कुछ लगा के इसको पैक कर दिया है। और कुछ इस कंडीशन में अभी ये फ़ोन। तो अगर आपको भी कोई भी ऐसा फ़ोन जो है रिपेयर करवाना हो, आईओएस हो, एंड्रॉयड हो, कोई भी हो, दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।